जब धर्मेंद्र की रोमांटिक कॉल पर खर्राटे लेने लगी थी हेमा मालिनी और धर्मेंद्र बॉलीवुड के क्यूट कपल में से एक हैं। एक बार हेमा मालिनी की बेटी ईशा देओल ने कपिल शर्मा शो में हेमा मालिनी से जुड़ा ये दिलचस्प किस्सा शेयर किया था। ईशा देओल ने बताया था कि दरअसल हेमा और ईशा को ज्यादा फोन पर बात करना पसंद नहीं है। ईशा ने कहा, एक बार मां यानी कि हेमा मालिनी धर्मेंद्र से बात करते करते खर्राटे लेने लगी। पर सफाई देते हुए हेमा ने कहा कि लंबे समय से काम कर रही थी, रात भर शूटिंग के बाद मैं बहुत ज़्यादा थकी हुई थी। हेमा मालिनी ने आगे कहा, प्यार भरी बातें भी एक लिमिट तक ही ठीक लगती हैं, एक समय के बाद सब कुछ बोरिंग लगने लगता है। शर्माते हुए हेमा ने कहा, अगर धर्म जी ये सुन लेंगे तो नाराज हो जाएंगे।